सर्दी का मौसम शुरू हो गया। अक्सर लोगों को सर्दी, खांसी, जुकाम, छाती जाम होनी या बलगम बनना, जे तो छुटकारा पाना चाहते हो वीडियो तुहाडे लई आ। अदरक लै लेना, थोड़ी दालचीनी, बड़ी काली इलायची, 4 लौंग, कालियां मिर्चां ते इलायची नूं चंगी तरह कुट लेना कुंडी च। इस तो बाद 1 गिलास पानी का गर्म करना, उस थोड़ी जमैन पाउणी है, थोड़ा गुड़ पाउणा, जिहड़ा तुसीं पेस्ट कुट्टिਆ ये पा लेना 1 चमचा। उस तो बाद ये पाने तुलसी पत्ते, चंगी तरह उबालना। तुहाडा काढ़ा बन के तैयार आ। हफ्ते 2 बार पीवो, ये खांसी, जुकाम, बुखार ते छाती दे विच बलगम बिल्कुल ठीक हो जाऊ। वीडियो नूं शेयर कर दिओ।